आपकी कार ख़राब हो गई है और आपकी गाड़ी में कोई भी इशू है तो जेएम कार पे एक बार ज़रूर लाएँ। इसका एड्रेस है रोहिणी सेक्टर 5 A2 गेट नंबर 2। कॉन्टैक्ट नंबर है 9643903755 पे कॉल एक बार करें ज़रूर। और पिकअप एंड ड्रॉप बिल्कुल फ्री है और चेकअप भी बिल्कुल फ्री है, तो ज़रूर आएँ। थैंक यू।